व्यूवर्स, वेलकम टू माय चैनल लुक्स एंड फ्लेवर्स। रेमेडी आप पूरी सर्दियां ले सकते हैं। बच्चों से लेकर के बड़ों तक कोई भी इस रेमेडी को ले सकता है। इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है और ये हमारे शरीर को अंदर से गर्मी देती है, जिससे कफ, खांसी, जुकाम और मामूली बुखार की समस्या खत्म हो जाती है। तो चलिए देखते हैं इस रेमेडी को किस तरह तैयार करेंगे। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो रेड कलर का सब्सक्राइब बटन प्रेस करिए और जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साथ में दिए गए घंटी को ज़रूर प्रेस करें। अगर आप बेल को प्रेस नहीं करेंगे तो मेरी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको नहीं मिल पाएगा। तो इस रेमेडी को तैयार करने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन में 1 ग्लास पानी ले लेंगे। पानी को अच्छे तरीके से गर्म कर लीजिए। पानी गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम इसमें डालेंगे लगभग 1 चम्मच जीरा। जीरा सर्दी ज़ुकाम में बहुत असरदार होता है, खास करके ज़ुकाम को ये बहुत जल्दी ठीक करता है। ज़ुकाम से होने वाले फंगल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ये बहुत ही जल्दी ख़त्म करता है। इसमें विटामिन ओ और विटामिन सी होते हैं जो कि ज़ुकाम, कफ और छाती में अकड़न की समस्या को दूर करते हैं। तो यहाँ पर मैं 1 चम्मच जीरा इसमें डाल रही हूँ। जीरे के बाद हम इसमें डालेंगे 2 लौंग। जिन लोगों को ज़्यादा खांसी की समस्या रहती है और पूरी सर्दी बनी रहती है तो इस रेमेडी में 2 से 3 लौंग का इस्तेमाल ज़रूर करें। लौंग में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं जो कि इन्फेक्शंस को ख़त्म करते हैं और शरीर को गर्मी देते हैं, जिससे आपकी जो ज़ुकाम और कफ की प्रॉब्लम है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाती है। लौंग के बाद हम इसमें ऐड करेंगे 4 से 5 तुलसी के पत्ते। तुलसी का पौधा हर घर में अवेलेबल होता है और इसमें बहुत से आयुर्वेदिक गुण होते हैं जो कि ना सिर्फ आपकी इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं बल्कि आपके स्ट्रेस को दूर करते हैं, सर दर्द को ख़त्म करते हैं और गले के इन्फेक्शंस, जुकाम, सर्दी में आपको बहुत ही जल्दी आराम देते हैं। तो इसमें हम 5 तुलसी के पत्ते ऐड कर रहे हैं। तुलसी के पत्तों को अच्छे तरीके से धो लीजिए और इसमें मिला। तुलसी के बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग आधा चम्मच सौंठ पाउडर। सौंठ एक बारीक सफ़ेद रंग का पाउडर होता है जो कि अदरक को सुखा करके तैयार किया जाता है। आप घर पर भी अदरक को सुखा करके उसको पीस कर सौंठ पाउडर तैयार कर सकते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो कि गले की खराश, सूजन और इन्फेक्शन को बहुत ही आराम से ख़त्म करते हैं। और अगर आपके पास सौंठ पाउडर नहीं है तो आप 1 इंच अदरक का टुकड़ा लेकर के उसको कद्दूकस करके इसमें मिला दीजिए। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे लगभग 1/4 चम्मच सेंधा नमक। सेंधा नमक जो कि व्रत में इस्तेमाल किया जाता है। सेंधा नमक खांसी जुकाम की समस्या को बहुत ही इफ़ेक्टिवली दूर करता है। ये आपको खांसी जुकाम में होने वाले जॉइंट पेन और मसल्स पेन में भी आराम देता है। सेंधा नमक के बाद एक और चीज़ जो कि खांसी और ज़ुकाम की समस्या को बहुत ही इफ़ेक्टिवली ख़त्म करती है, 3 इलायची। छोटी इलायची को खोल करके आप इसमें मिला दीजिए या फिर आप इसको कूट करके भी डाल सकते हैं। इलायची का पाउडर भी आप इसमें डाल सकते हैं। हरी इलायची आपकी खांसी, गले में खराश, सूजन और मुंह में छालों की समस्या को बहुत ही आराम से दूर करती है। तो इसमें आप 2 से 3 छोटी इलायची डाल दीजिए। तो यहाँ पर हम 1/4 जायफल को घिस करके इसमें मिलाएंगे। जायफल आपके ज़ुकाम, कफ और गले की सूजन को बहुत ही इफ़ेक्टिवली ख़त्म करता है और कई बार जब हमें सर्दी खांसी होती है तो उसके साथ सर दर्द और मसल्स पेन भी होता है। तो जायफल का इस्तेमाल करने से आपको जोड़ों के दर्द और मसल्स पेन में भी आराम मिलता है। बस अब इन सभी चीज़ों को हम तब तक बॉईल करेंगे जब तक ये पानी क्वांटिटी में आधा रह जाएगा। तो इसको आप लगभग 10 मिनट तक बिल्कुल धीमी आंच पर पकाइए और जब ये पानी क्वांटिटी में आधा रह जाए तो गैस को ऑफ कर दीजिए। इस तरह से ये काढ़ा बन करके तैयार हो जाएगा। इसको ठंडा करके किसी बर्तन में छान करके निकाल लीजिए। अब हम इसमें ऐड करेंगे लगभग 2 बड़े चम्मच शहद और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरह से हमारा जो काढ़ा है वो बन करके तैयार हो जाएगा। अब इसको किस तरह से लेना है वो मैं आपको बता देती हूँ। आप इसे दिन में 3 बार आराम से ले सकते हैं। 1 साल से ऊपर के बच्चों को आप ये काढ़ा दे सकते हैं। छोटे बच्चों को आप दिन में 3 बार 1 छोटा चम्मच इसे दीजिए और बड़े लोग इसको दिन में 3 बार 2 छोटे चम्मच आराम से ले सकते हैं। 2-3 दिन के अंदर ही आपको सर्दी, जुकाम और खांसी में आराम आ जाएगा।
इसको आप लगभग 4 से 5 दिन तक रेफ्रिजरेटर में स्टोर करके रख सकते हैं। और जब भी आपको इसे लेना हो, इसे कुछ देर पहले फ्रिज से निकाल करके रखें और नॉर्मल टेम्परेचर पे आप इसको ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ आपको आज की मेरी वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी, और अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।